अब ये फ्रिज लाने की क्या जरूरत थी? ये तो चल रहा है ना। डैड ये नया फ्रिज है, ये पुरानी लोगों की समझ में नहीं आता। बैठे आप मुझे पुराने फ्रिज से एक एक चीज दीजिए, मैं नए। ओ नो, लाइट चली गई, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। कहाँ है तू? डैडी हाँ? मुझे सब कुछ दिखाई दे रहा है। हाँ। आप मुझे एक एक डिश पास कीजिए अब। क्या है आपके हाथ में? तुम वहीं रहो बेटा, मैं आ रही हूँ। फ्राइड फिश है। टॉर्च कहाँ रखी है तुमने? वाह तनुजा, ये फ्राइड फिश तो बहुत कमाल बनी थी। हाँ और क्या है डैडी? फिर से फ्राइड फिश। ये फ्राइड फिश करे जा रहे हैं। टॉर्च कहाँ है बताइए। इतनी फ्राइड फिश हम कब खाएंगे तनुजा? कुछ दिखाई नहीं दे रहा। और क्या? कमाल है। कहाँ है? और एक फ्राइड फिश ओह पकड़ ले। हाँ? डैड ये फ्राइड फिश नहीं है, ये तो गोभी है, गोभी। गोभी नहीं। डैडी, कहाँ है बेटा? गोभी तो यहाँ है। हाउ? इलेक्ट्रोलक्स रेफ्रिजरेटर, इसका नया फ्रेशनेस लॉक सिस्टम खाने की खुशबू को इधर से उधर ना होने दे। इलेक्ट्रोलक्स, एंजॉय द फ्रेशनेस।